हेलो फ्रेंड्स, तो आज हमारा टॉपिक है श साउंड एंड ज साउंड। च और ज, ये बिल्कुल इंग्लिश फिनेटिक्स यानी कि प्रोनाउंसिएशन टॉपिक के ऊपर है, क्योंकि कई बार हमें प्रोनाउंसिएशन प्रॉपर्ली नहीं आते। नेटिव स्पीकर्स की तरह हम कैसे प्रोनाउंस कर सकते हैं, आज हम देखेंगे। ऑलराइट, सबसे पहले नमस्कार, कैप्शन में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम रम्या। कैप्शन एक रेवोल्यूशनरी लर्न टुगेदर इंग्लिश फ्लुएंसी प्रोग्राम है। ये बिल्कुल ईजी, क्विक, फन, इफेक्टिव और अफोर्डेबल प्रोग्राम है, और इसके साथ हम आपको प्रॉमिस देते हैं कि सिर्फ 6 महीने में ब्रांड न्यू यू को आप देखेंगे। कम ऑन। सो च साउंड, तो च साउंड कैसा है? Represented usually by ch, ch, in a word. Pronunciation doesn't require a sound from the throat. Throat से उसकी जरूरत नहीं, throat से आने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल च। और IPA representation is T, और ये जो इस तरह की एक सिंपल IPA मतलब इंटरनेशनल फिनेटिक अल्फाबेट। तो इसमें अगर आप मतलब फिनेटिक्स अगर आप एकदम मेन कोर्स करके पढ़ना चाहते हो तो उस टाइप ये सब का यूज होगा। तो we'll be seeing ch sound. Great. ch making ch, I'm sorry, ch making ch sound. तो ये कैसे? देखिए, cheek, ch, choose, changed, cheap, child, again, spinach, such, teacher, rich, bunch. तो इस टाइप में ये देखिए TCH मेकिंग च साउंड। कहां पे आप इस तरह के मैच देखिए, किचन, वॉच, स्केच, यहाँ पे टी का उच्चारण नहीं होता है, फेच, किचन, देखिए च साउंड ही आ रहा है। तो नेक्स्ट टॉपिक जाने से पहले एक छोटी सी रिमाइंडर अबाउट कैप्शाइन्स 30 डे फ्री ट्रायल। कहीं ज्यादा अपॉर्चुनिटीज है, जैसे कि स्पीकिंग अपॉर्चुनिटीज, लर्न एंड प्रैक्टिस एज अ ग्रुप, यानी कि साथ में बैठकर पढ़ सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, अपनी नॉलेज, आइडिया सब कुछ आप शेयर कर सकते हो। और मंथली फ्लुएंसी ट्रैकर, जहाँ पे आप अपनी परफॉर्मेंस खुद ट्रैक डाउन कर सकते हैं, कहाँ पे लैग हो रहा है, कहाँ पे आप अच्छी तरह परफॉर्म कर रहे हैं। एंड कस्टमाइज फीडबैक देने के लिए आपके पास एक पर्सनल कोच होंगे। ऑल्सो आपको डेली माइक्रो लेसन्स दिए जाएंगे एंड यूल गेट लाइव क्लासेस, जहां इंस्ट्रक्टर के साथ आप डायरेक्ट इंटरेक्ट कर सकते हो और ऑन द स्पॉट आप डाउट क्लियर कर सकते हो। इट्स अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी टू इंप्रूव योर इंग्लिश फ्लुएंसी गाइस, डेफिनेटली ज्वाइन कीजिएगा। ग्रेट। TU मेकिंग च साउंड कहां पे होता है? TU नेचर, च देखिए, नेचर, पिक्चर, च, मैन्युफैक्चर, लेक्चर, कल्चर। ग्रेट। अब होगा ज साउंड, ज, इसका रिप्रेजेंटेशन है ऐसा, दैट्स अ फिनेटिक रिप्रेजेंटेशन, दैट की IPA रिप्रेजेंटेशन। ग्रेट। रिप्रेजेंटेड यूजुअली बाय ज इन अ वर्ड, जे का प्रोनाउंसिएशन रिक्वायर्स अ साउंड फ्रॉम द थ्रोट, जे। देखिए यहां से हम प्रोनाउंस करते हैं ज। IPA रिप्रेजेंटेशन इज ये जो सिंबल है। ग्रेट। सो जे मेकिंग ज साउंड कैसे? जॉब, जैकेट, जॉइन, जूस, जस्ट। और क्या है? GE मेकिंग ज साउंड, चेंज, एज, पेज, लैंग्वेज, मैसेज। सिंपल है ये सब। अदर कॉम्बिनेशन ऑफ लेटर्स मेकिंग ज साउंड, ये क्या हो सकता है? देखिए, जायंट, जिम, एज। देखा आपने कैसे हमने ज का प्रोनाउंस करा, एज। एजुकेट, यहाँ पे मतलब हमारा एक आदत होगा एडुकेट बोलने के लिए, एडुकेट नहीं है, ये एजुकेट है। सोल्डियर नहीं, सोल्जियर, ज साउंड है वहां पे। ग्रेट। जेंटल, एक्सलेंट। तो इस तरह आप अपनी प्रोनाउंसिएशन मैक्सिमम इंप्रूव करना सीखिए, ताकि हर टाइम जब कॉन्वर्सेशन पे या टॉक्स पे मैक्सिमम वर्ड्स के करेक्ट प्रोनाउंसिएशन यानी कि करेक्ट उच्चारण करके थोड़ा नेटिव स्पीकर्स की तरह साउंड कीजिए। ग्रेट। ये छोटी सी वीडियो अगर आपको यूजफुल लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिएगा। जैसे कि मैंने पहले भी मेंशन किया था, ये जो 30 डेज फ्री ट्रायल पाने के लिए विजिट caption.com या कैप्शन ऐप डाउनलोड कीजिए। अगले वीडियो पे देखेंगे। टिल देन बाय।